हाँ जी, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। तो आज हम चेंज करने जा रहे हैं सैमसंग A51 का चार्जिंग जैक। तो नॉर्मली तो इसका जो सॉल्यूशन होता है कि हमारे कुछ टेक्नीशियन भाई हैं कंप्लीट चार्जिंग डॉक चेंज कर देते हैं, तो वो भी आप कर सकते हैं। तो जैसे कि हम अभी आज इसका सिर्फ चार्जिंग जैक चेंज करेंगे, कंप्लीट डॉक नहीं चेंज करेंगे। तो इसको चेंज करने का प्रोसीजर देखें जरा भैया, बहुत सिंपल है और बहुत क्विकली है। तो जैसे कि आपको पता है कि जब हम इसको रिप्लेस करेंगे तो जो हमने चीज़ें ध्यान में रखनी है तो ये है कि आप किसी पार्ट को डैमेज ना करें। जैसे कि अभी ये माइक है तो हम इसके माइक को कवर कर लेंगे इधर से। तो जो टेम्परेचर है वो आप कंट्रोल में रखें। अभी हम इसको चेंज करने के लिए जा रहे हैं। तो ये जैकब अभी हम न्यू वाला है, तो इसे हम अभी चेंज करेंगे। इसमें बहुत ज़्यादा हाई टेम्परेचर नहीं रखना आपने, प्रॉपर टेम्परेचर रखें। और जैसे ये अभी उतर चुका है, हमने कोई इसको खींचा नहीं है, बिल्कुल प्रॉपर अच्छे तरीके से निकाला है।